तो व्हाट्सएप यूट्यूब। तो आज स्पेशली मेरे चैनल में मेरे एक दोस्त है आकाश, उसने Redmi 7 Pro फ़ोन लिया है तो MI के साइट से। तो मैं आज रिव्यू नहीं करेंगे क्योंकि मुझे रिव्यू करना आता ही नहीं, मुझे मोबाइल के बारे में बस थोड़ा सा ही पता है। तो मैं इसके बारे में जो अपना ओवरव्यू है, मतलब ये फ़ोन कैसा है, इसका परफॉर्मेंस कैसा है, जैसा एज अ फर्स्ट इम्प्रेशन जो बोलते हैं उसके बारे में हम बताएंगे। कैसा फीचर्स है, क्या क्या, ये सब कुछ आपको पता ही है कि ये 48 मेगापिक्सल कैमरा इसमें आता है विथ डुअल कैमरा, मतलब पीछे एक 5 मेगापिक्सल कैमरा भी आता है एंड फ्रंट में 13 मेगापिक्सल का कैमरा आता है सेल्फी वाला। एंड इसका जो फीचर्स है दो वेरिएंट में आता है, एक 128 मतलब 6GB रैम एंड 128 हार्ड डिस्क वाला, एंड एक और है वो है 464। तो मेरे भाई ने ये 464 वाला मॉडल लिया है। तो वीडियो को कंटिन्यू करते हैं एंड देखते हैं वीडियो में क्या है। चलिए। तो भाई लोग, ये है जो फ़ोन है Redmi 7 Pro, तो इसको ओपन करते हैं। ये सील हमने काट दिया। चलिए देखते हैं इसमें हमें क्या क्या मिलता है। Here it comes। तो ये रहा हमारा फ़ोन। काफ़ी भाई ने ब्लैक कलर ऑर्डर किया है। तो इसमें क्या है फीचर्स आप लोग देख सकते हैं। 48.5 डुअल कैमरा है, स्नैपड्रैगन 675 है, 6.3 इंच स्क्रीन है, काफ़ी वाइड है, 4000 mAh बैटरी है, मतलब बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग बैटरी है, डुअल कैमरा दिया गया है एंड ये वाला तो फिंगरप्रिंट है। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं ध्यान से एंड देखते हैं क्या क्या है इसमें। इसमें है एक डेटा केबल, मतलब इसको हम USB एंड चार्ज, एंड हियर यू कैन सी इट इज़ द टाइप सी केबल। ओके, हियर इट इज़, यू कैन सी दिस इज़ द टाइप सी केबल। अभी सारे मोबाइल में ही टाइप सी केबल ही यूज़ होता है। एंड ये है अडाप्टर। अभी किसी भी फ़ोन में अभी तक हेडफोन नहीं मिलता है, तो ये नेगेटिव पॉइंट है। मतलब अगर आप क्या करें, अब टेक्नोलॉजी ऐसा है तो ऐसा ही मिलेगा, कुछ करना तो नहीं है। इसमें एक अच्छा सा एक कवर भी दिया गया है, स्ट्रेंज, अच्छा है, बात है। चलिए, अब एक्स्ट्रा ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। रबर का कवर है, काफ़ी अच्छा लुक देता है, इसके साथ मैच भी खा रहा है। तो इसको भी साइड में रखते हैं। एंड है इसमें एक यूज़र मैनुअल। तो जैसा होता है यूज़र मैनुअल, इसमें हमें क्या फीचर्स है, क्या क्या डेडिकेटेड स्लॉट है एंड कैसे कैसे यूज़ करना है, ये सब दिखाई देगा। तो चलिए अब इस फ़ोन को ऑन करते हैं, लेट्स सी। तो पहले क्या करते हैं, इसके सिम जो स्लॉट है मैं आपको दिखाता हूँ। तो भाई लोग, इसको पहले ओपन करते हैं। तो बेसिकली ये क्या है, ये हाइब्रिड फ़ोन है, मतलब हाइब्रिड सिम स्लॉट है। मतलब यहाँ पर एक बड़ा वाला सिम स्लॉट है एंड एक छोटा वाला सिम स्लॉट है। तो ये छोटा वाला सिम स्लॉट की जगह आप मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप मेमोरी कार्ड नहीं यूज़ करना चाहते तो यहाँ पर एक एक्सटर्नल सिम आप लगा सकते हैं। लेकिन अगर आप ऐसा चाहे कि दोनों सिम एंड विथ मेमोरी लगाना चाहे तो ये नहीं हो सकता, क्योंकि ये हाइब्रिड सिम सपोर्टेड है। ठीक है, तो इसको चलिए अंदर रख देते हैं। अभी तो कोई काम नहीं है इसका। ठीक है, तो ओपन करते हैं इसको पहले इसका जो कवर है उसको निकाल देते हैं। आहा, Redmi Xiaomi Redmi Note 7 Pro। ये Note 7 Pro वाला मॉडल मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। ये Note 7 Pro मॉडल मुझे, मतलब Note 5 Pro मॉडल से ही जो Xiaomi के मॉडल है वो मुझे बेहद पसंद आता है। इंग्लिश नेक्स्ट और इंडिया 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 इंडिया
इंडिया इंडिया इंडिया इंडिया। चलिए आ गया। इसको पहले स्किप कर देते हैं, बाद में देखते हैं। पहले फ़ोन को ऑन तो करते हैं। सेट। अभी लॉक स्क्रीन के साथ ही रखते हैं, बाद में देखते हैं। एंड ये वाला सिलेक्ट करके रख देते हैं। तो दिस इज़ द बेसिकली पहला वाला जो व्यू आता है ऐसा है। तो फ़ोन को ऑन करते हैं। तो पहला इनिशियल रिस्पॉन्स तो बहुत ही अच्छा है फ़ोन का। एंड इसमें अभी कोई ऐप्स नहीं है क्योंकि अभी अभी ओपन किया है। पेटीएम डिफ़ॉल्ट है। इसका ज़रा कैमरा चेक करते हैं, ठीक है। ये वाला जो लिखा है तो कैमरे से चेक करते हैं कैसा है। काफ़ी अच्छा ही आ रहा है। काफ़ी अच्छा आ रहा है। यहाँ पर काफ़ी सारे मोड दिया गया है। पोर्ट्रेट मोड, नाइट मोड, स्क्वायर मोड, पैनोरामा मोड, काफ़ी सारे मोड जैसा कि आजकल के सारे में मिलता है, मतलब सारे मोबाइल में ही ऐसा मिलता है। एंड यहाँ पर 48 का क्या है, 48 मेगापिक्सल कैमरा। तो पिक्चर क्वालिटी कैसा है आपको दिखाते हैं। अलाउ। तो काफ़ी अच्छा पिक्चर क्वालिटी है क्योंकि 48 मेगापिक्सल है। एंड आजकल जो है सारे कैमरा में जो कैमरा आता है उसमें ऐसा ब्रांडिंग दिया गया आता है। अगर आप नोट 5 प्रो से लेते हो तो इसमें नोट 5 प्रो लिखा होता है। अगर नोट 6 प्रो तो नोट 6 प्रो, अगर पोको से लेते हो तो पोको, ऐसा ही कुछ लिखा होता रहता है। एंड बाकी अगर इसमें देखा जाए तो इसमें कुछ गूगल के फीचर्स है। एंड अभी नेट को कनेक्ट करते हैं तो वाईफाई को ऑन करते हैं। चलिए देखते हैं। रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा है, टच भी बहुत अच्छा है इसका। एंड आप लोग देख सकते हैं इसका जो पिक्चर क्वालिटी है, मतलब जो इसका रेजोल्यूशन है उसका काफ़ी अच्छा है क्योंकि इसमें पीपीआई डेंसिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। 409 पीपीआई डेंसिटी है इसका, इसके लिए बहुत ही अच्छा है। अगर यूट्यूब खोले तो यूट्यूब में मैं अगर अपना चैनल को ओपन करूँ तो ये रहा मेरा चैनल। काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है इसका टच का भी। दिस इज़ द ओवरऑल व्यू। तो मैं आपको पहले इसका सेटिंग्स दिखा देता हूँ। इसमें जैसा होता है सिस्टम ऐप में ये सारे ऐप से अभी डाउनलोड करना पड़ेगा। अभी में हमने कोई भी मतलब कुछ भी नहीं इंस्टॉल किया है, इसलिए कुछ भी नहीं दिखा रहा है। अबाउट फ़ोन में ये दिखा रहा है सिस्टम अपडेट चाहिए इसमें। तो नोट 7 प्रो है, इसमें ऑक्टा कोर 2.02 गीगाहर्ट्ज़ है, 4 GB रैम है, इंटरनल मेमोरी 51.51 GB मतलब 64 GB है, इसमें उतना ही देता है। तो बाकी जो 13 GB है वो सिस्टम मेमोरी में चला गया। एंड ऐसा ही कुछ है। तो एंड्रॉयड वर्जन 9 मतलब पाई है इसमें, तो
काफ़ी हद तक कुछ बहुत ही अच्छा फीचर्स दिया गया है। तो इसका परफॉर्मेंस के लिए तो अभी कुछ नहीं बोल सकता, अभी तो परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है, मतलब बहुत ही रिस्पॉन्स परफॉर्मेंस है, मतलब सब कुछ काम अच्छा ही कर रहा है। अगर पेटीएम ऑन करूँ तो झटाक से ओपन हो जाता है, कैमरा ऑन करूँ तो ये देखिए कैमरा भी ओपन हो जाता है, अगर मैसेज ओपन करूँ तो मैसेज भी झटाक से ओपन हो जाता है, सब कुछ ही ओपन अभी होता है। मतलब पहले तो रिस्पॉन्स अभी अच्छा है, तो थोड़ी देर इसको यूज़ करेंगे, 2-3 दिनों के बाद मैं इसका एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, तो इसमें दिखाऊंगा कि ये जो मेरे दोस्त है उसको कैसा लग रहा है, मतलब ये यूज़ करने के बाद उसका कुछ फीडबैक कैसा है, मतलब उसको लेके भी एक वीडियो बनाऊंगा। इसमें वो खुद बोलेगा कि इसको चलाने के बाद उसको कैसा मज़ा आया। वो इससे पहले वीवो का एक फ़ोन यूज़ करता है एंड इसके बाद अपग्रेडेड कर रहा है इस फ़ोन में, तो देखना पड़ेगा कि कैसा है, कैसा फीचर्स है। मुझे भी बेसिकली ये फ़ोन बहुत पसंद आता है, मतलब रेडमी का जो नोट 5 प्रो से जो फ़ोन है, मतलब नोट 5 प्रो, नोट 6 प्रो, नोट 7 प्रो, ये सबसे अपग्रेडेड वर्जन है नोट 7 प्रो। तो दिस इज़ द ओवरऑल व्यू, फर्स्ट इम्प्रेशन है इसका। तो फर्स्ट इम्प्रेशन काफ़ी अच्छा है एंड इसमें मैं एक सेल्फी लेता हूँ अपने लिए। तो अभी कुछ पिक्चर आपको दिखाते हैं। ये वाला जो है ये मैंने सेल्फी में अभी लिया है, 13 मेगापिक्सल कैमरा का सेल्फी है, तो काफ़ी अच्छा है। एंड ये वाला जो है ये 48 मेगापिक्सल में लिया है, ये देखिए, यू कैन सी फुल्ली जूमिंग, ठीक है। एंड इसका साइज़ कम से कम 15 MB का साइज़ आ रहा है, मतलब जो 48 मेगापिक्सल में आ रहा है। और ये वाला जो है इसका ये देखिए ज़्यादा जूम नहीं होगा, जो वाला जो आपका दूसरे नॉर्मल व्यू से आ रहा है उसमें ज़्यादा जूम नहीं होता है। ये देखिए ये इसका पीछे वाला है, इसमें देखिए बहुत ज़्यादा जूम हो रहा है, ठीक है। आपको डिफरेंस शायद समझ में आ गया होगा, इसमें हो रहा है लेकिन इसमें देखिए ज़्यादा जूम नहीं हो रहा है। मैं कोशिश कर रहा हूँ लेकिन फिर भी ज़्यादा जूम इसमें नहीं हो रहा है, देखिए ऐसा नहीं हो रहा है। लेकिन ये जो 48 वाला है, ये वाला 48 देखिए इतना जूम हो रहा है, ठीक है। दिस इज द डिफरेंस बेसिक। तो भाई लोग, मैंने इस फ़ोन का कुछ फीचर्स बता दिया है, बाकी जो फीचर्स है मैं आपको बता देता हूँ। इसका सामने और पीछे दोनों तरफ ही गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन दिया गया है एंड इसमें डॉट नॉच टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया है, अभी आप लोग देख सकते हैं, जैसे कि आप आजकल काफ़ी सारे मोबाइल में यूज़ होता है। एंड मेरा जो फर्स्ट इम्प्रेशन है इसका वो काफ़ी अच्छा है, मतलब जो स्क्रीन है इतना सब प्राइस में, मतलब 13,000 कुछ करीब है, 14,000 के अंडर ही है, तो उस रेंज में ये काफ़ी अच्छा लगता है मेरे को। तो इसका जो फीचर्स है तो वो भी काफ़ी अच्छा है, मतलब जो स्नैपड्रैगन प्रोसेसर 675 है एंड जो इसका गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर ऑक्टा कोर है। तो बेसिकली मैं अभी तो नहीं आपको दिखा सकता कि इसका परफॉर्मेंस कैसा है, मतलब अभी मैंने फ़ोन को ओपन किया है, अभी पहला इनिशियल स्टेज है, तो फ़ोन काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स कर रहा है। लेकिन अगर मैं इसका ओरिजिनल परफॉर्मेंस चाहता हूँ तो इस फ़ोन को मुझे पहले यूज़ करना पड़ेगा। तो इस फ़ोन को लेकर मैं थोड़ी दिन बाद फिर से वापस आऊँगा, जिसमें इस फ़ोन का जो ओनर है मेरे दोस्त आकाश, तो उसको लेके एक वीडियो बनाऊँगा जिसमें वो खुद बोलेगा कि ये फ़ोन यूज़ करने में उसे कैसा मज़ा आया, मतलब ये फ़ोन वर्ती है, मतलब ये जो 14,000 उसने इन्वेस्ट किया, इज़ इट गुड और बैड, तो उसके मुंह से ही जानेंगे, ठीक है। तो आई एम क्लोजिंग डाउन दिस वीडियो, मतलब आप लोगों को शायद ये वीडियो पसंद आया होगा एंड ये फ़ोन अगर आप लोग लेना चाहते हो तो आप लोग इसके तरफ जा सकते हो, काफ़ी अच्छा डील है, काफ़ी अच्छा प्राइस में ये सारे फीचर्स मिलता है, जो दूसरे मोबाइल के जो फीचर्स हैं उससे काफ़ी अच्छा है ये फीचर्स, मतलब 13,900 रुपीज़ में आपको जो फीचर्स मिल रहा है वो रियली इट्स ऑसम, थम्स अप फॉर MI एंड। तो ठीक है, चलिए ऐसे वीडियो मेरे चैनल में फ्यूचर में भी आएंगे, तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर देना, नीचे सब्सक्राइब बटन है उसको दबा देना एंड जो बेल आइकन है उसको टिंग करके बजा देना, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, टाटा।